A very warm good afternoon to all. Thank you so much, Mo, investing your precious time with us in this amazing afternoon. My name is Zeba Ayaz, and I'm head of the Department Information Technology and ETL in charge, Rabi Girls Public School, Delhi. I'm heading the panel discussion. So today, let me not waste the time. I just introduced our panelist. Great panelist, Mr. Shashank Jori, who is a famous writer of computer books who has won the two national awards, one from Ministry of Information and Technology and other from Ministry of Home Affairs of Government of India. He is imparting training to professionals in health in research and development programs for over two decades. He has been associated in various projects of government like Technology Department, India Language Program, etc. More than 20 reputed publishers of India publish his book, which give best and latest knowledge of computer technology, including hardware, programming, coding, packages like MS Office, Adobe Suite, Corel, and operating system like Windows, Android, etc. Presently, he has written books on artificial intelligence, cybersecurity, and coding. He is always passionate to educate society with latest technology and keep people safe in this digital world, so has written a book, Smart Parenting in Digital World. And this book gives knowledge to parents about basic of computers and internet and methods of monitoring and guiding children and helping in case they are in trouble. Kamlesh Kumar ji is posted in Cyber Police Station Central Delhi in Kamla Market, New Delhi. He has been working in various police stations and working on cyber crime since last 2 years. He has investigated many high profile cases and identified and arrested culprits. He is protecting society from cyber criminals by his best knowledge of technology and cyber laws. He is putting his best efforts to spread awareness about cyber security and educating people, including police officers, to avoid on cyber mishap. We are proud to have such dynamic, intelligent police officer with us who will help us to keep online education safe from any cyber threat. Good evening, everyone. This is Zulfiqar Siddiqui, and it's a very, very big privilege for me to join such a big cause and join so many dignitaries here. And today we will be looking forward to see that what are the problems in the online teaching and what tools we can use to overcome those problems, and how can we plan our lessons in this hybrid teaching learning mode, which we have adopted because of this pandemic, where some parents are reluctant to teach, to send their children to the school, and some of those children are attending the school from the comfort of their home. So first of all, let's talk about the problems that are faced by the parents, by the students, and by the teachers also in the hybrid teaching learning mode. I think first of all of us will agree that absenteeism has been the major problem during the teaching learning process, because we couldn't see the children physically, and we were just thinking that the children are present, but some of them were not present. Even if they were present, the interaction was not so close as we can say in the classroom. Teachers, when they observe the children, they see their facial expression, they ask questions, the children are asking the queries to the teacher. So obviously, this is very, very close interaction, and both sides benefit from that. During this time, the children have, lost the interest in the studies also, because sitting for such long hours made them bored, and what pleasure they used to get in the company of teachers and their fellow mates, their friends, they have lost that. So if we talk about the problems, we have to talk about the solutions also. Naturally, this absenteeism or loss of interest and less attendance, a less basic understanding of the concepts that were taught in the class that were lost, because we can see that these were
not in direct contact. These things everybody faced. So there were certain companies which have come with the solutions. Microsoft, Google, these companies and some other companies like Zoom, they have developed the apps. They have helped out to teach, even take workshops to teach the teachers so that they can get overcome these problems. So if we talk about these problems, we have the certain tools which help us out throughout the year to see the progress of the children. First of all, if we talk about the teaching process in the classroom used to be very interactive. So we had certain Google's interactive processes, and the apps like Google Slides were there, Microsoft PowerPoint was there. So these apps have helped us to overcome the interaction which was lost. On these slides, on these interactive slides, both teachers and the students can work together as a team. In fact, the classroom could have been divided into many groups, and the groups can be given the topics and they would be working together on the slides. I can add something in the slide, the child number one can add, child number two can add. So all of the classmates and the teacher, when they work together, it was looking like a real classroom, and the students were very much satisfied with this because they were able to see that they are in the presence of the teacher and the other children. And if there were any mistakes made, that was also dealt with love and understanding, that were explained on the hand at the spot. So the learners were getting the right idea, and they developed the lesson along with the teacher. It was not one-way teaching. But yes, as we know, all these tools or these apps or this technology and the provision of internet is not available everywhere. So those children, so the teachers could develop the worksheets where some interesting questions could have been asked by the teacher, and some simple exercises, match the following, fill in the blanks, or simple questions could also be given. This could also be including the processes. This could include the pictures. And these worksheets will definitely help the children to better understand the chapter. First of all, thank you, all of you, for giving this opportunity. मैं आपको बेसिकली साइबर क्राइम, साइबर सिक्योरिटी और हाउ कैन यूज दिस सिक्योरिटी इन स्कूल्स फॉर स्टूडेंट. बेसिकली मैं एक प्रेजेंटेशन के जरिए भी आपको कुछ वीडियो स्लाइड दिखाऊंगा, और उसके अलावा आपको मैं कुछ क्राइम्स जो रिसेंटली हो रहे इस टाइम पे वो उसके बारे में भी कुछ बताऊंगा. शशांक सर, मैं प्रेजेंटेशन. श्योर श्योर कमलेश जी, वेलकम. और वी आर कंफर्टेबल इन हिंदी एंड इंग्लिश, आप आराम से मिला के बात कर सकते हैं. थैंक यू, सब लोग समझ लेंगे. और दूसरी बात है कि जो प्रेजेंटेशन आपका, प्लीज आप स्टार्ट करें. स्क्रीन शो हो रही है मेरे मोबाइल की आपको? अब शो हो रही है. आपको कुछ सिक्योरिटी फीचर दिखाता हूँ जो नॉर्मल ऐप में आपके जैसे स्कूलों में जो बच्चों के लिए यूजफुल होंगे या फिर आपके लिए भी काफी यूजफुल होंगे. बेसिकली हमारे पास जो क्राइम आते हैं सोशल मीडिया से रिलेटेड बहुत ज्यादा आते हैं, जैसे बच्चों के साथ हुआ या टीचर के साथ हुआ, स्कूल पेरेंट्स के साथ हुआ. और इसमें हम कैसे अपने आप को सेफ रख सकते हैं, सिक्योर रख सकते हैं, और अगर हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन किसी को अगर शेयर हुई है वो कभी, तो वो मेजर चांस है कि किसी ना किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से ही किसी को शेयर हुई होगी इन्फॉर्मेशन. इसके बारे में मैं आपको जैसे एक
मैं सबसे पहले आपको एक फेसबुक का डायरेक्ट वीडियो और करके देखता हूँ एक बार, अगर आपको उसमें वो क्लियर होगी तो। बेसिकली हमारे पास एक फेसबुक से रिलेटेड मैं कंप्लेंट आपको बताता हूँ कि फेसबुक से रिलेटेड किस टाइप की कंप्लेंट हमारे पास आती है। जैसे आपके पास स्कूलों में इस टाइप की कंप्लेंट बहुत आती होगी कि किसी बच्चे की पिक्चर मॉर्फ करके किसी साइट पे अपलोड कर दिया, और उसके अलावा किसी का बारे में गलत कमेंट करके फेसबुक पे अपलोड कर दिया, किसी का मोबाइल नंबर सोशल साइट्स पे अपलोड कर दिया। तो मैं सबसे पहले आपको फेसबुक के बारे में प्रेजेंटेशन देके बता रहा हूँ इसको लाइव स्क्रीन पे, कि आप अगर इस टाइप का कुछ कभी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़े तो आपको उसमें कहाँ कहाँ से आपको सिक्योरिटी मिल सकती है इसमें, और आपको हमें आपको आप हमें जब रिपोर्ट करेंगे तो हमें उसके लिए क्या चाहिए। अभी आपको जो स्क्रीन शो हो रही है जिसमें एक फेसबुक प्रोफाइल है, जैसे इस प्रोफाइल पे आप क्लिक करोगे तो आपको राइट साइड में तीन डॉट मिलेंगे, इन डॉट पे आपको क्लिक करना है, और सबसे नीचे जो ऑप्शन है कॉपी लिंक, इस कॉपी लिंक पे क्लिक करना है। ये होगा इसका यूनिक आइडेंटिटीज प्रोफाइल की। आपको इसमें इस यूनिक आइडेंटिटी को कॉपी करके फिर हमारे साइबर पोर्टल पे इसको रिपोर्ट करना है, क्योंकि हम किसी नाम से इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सेम नाम के बहुत सारे पर्सन इसमें मिल जाएंगे आपको। अपने अकाउंट को भी सिक्योर कर सकते हो, इसके लिए आपको प्राइवेसी एंड प्राइवेसी सेटिंग एंड प्राइवेसी में आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद सेटिंग पे आप क्लिक करोगे, सरिता शर्मा, फिर हमारे साइबर पोर्टल पे इसको रिपोर्ट करना है, क्योंकि हम किसी नाम से इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सेम नाम के बहुत सारे पर्सन इसमें मिल जाएंगे आपको। और ये जो आप प्रोफाइल लिंक इसका कॉपी करोगे, उससे हम सिर्फ उसी आदमी को आइडेंटिफाई करेंगे जिससे आप रिपोर्ट करना चाहते हो। नेक्स्ट, इसमें जैसे फेसबुक पे आप अपने अकाउंट को भी सिक्योर कर सकते हो, इसके लिए आपको प्राइवेसी एंड प्राइवेसी सेटिंग एंड प्राइवेसी में आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद सेटिंग पे आप क्लिक करोगे, सरिता शर्मा, और इसके सिक्योरिटी फीचर में आप जाओगे तो यहाँ से आप यूज टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन इसको ऑन कर सकते हो, यूज टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन। तो इससे जैसे इस टाइप की परेशानी आती है कि फेसबुक हैक हो गया, या फिर किसी ने आपका कोई फोटो वगैरह मोर्फ कर दिया उसको एडिट करके, वो इस अगर आपने इसको टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन इसको ऑन कर दोगे तो आपको बिना ओटीपी के लॉगिन नहीं देगा किसी दूसरे को, और इसको प्रोफाइल फोटो को भी आप लॉक कर सकते हो इसमें जाके। व्हाट्सएप का मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे व्हाट्सएप में आप राइट साइड में तीन डॉट पे क्लिक करोगे तो इसमें सेटिंग का ऑप्शन आएगा, सेटिंग पे आपको अकाउंट और प्राइवेसी, प्राइवेसी पे आप इसके सभी ऑप्शन अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेट कर सकते हो, कि आपका लास्ट सीन आपके कॉन्टेक्ट देख सकता है, एवरीन देख सकता है, नोबडी देख सकता है। प्रोफाइल फोटो को भी आप इसी तरह से कर सकते हो, अबाउट, स्टेटस, इसके अलावा जो आपने नंबर ब्लॉक किए वो भी नीचे शो होगा इसमें। इसके अलावा इसमें जो अभी बेस्ट फीचर है वो है टू फैक्टर टू स्टेप वेरिफिकेशन। इस ऑप्शन को यूज करके आप इसमें टू स्टेप वेरिफिकेशन कर सकते हो
पिन अपना पिन और ईमेल आईडी वगैरह सेट कर सकते हो, जिससे आपका ये व्हाट्सएप कोई दूसरा आदमी हैक नहीं कर सकता इसको कभी भी। अगर बाय चांस किसी ने हैक भी किया तो आपसे इसकी परमिशन पहले पहले पासवर्ड पूछेगा, उसके बाद ही वो इसमें हैक कुछ कर पाएगा। तीसरा, मैं आपको एक व्हाट्सएप में दिखाना चाहता हूँ। देखो इस टाइप की आजकल बहुत सारी ऐप आ रही है जो आपकी आपके फोन की अननेसेसरी परमिशन लेती रहती है। हमें बेसिकली सबसे पहले उसमें ये देखना है कि हम जो ऐप डाउनलोड कर रहे हैं या हमारे फोन को जो ऐप एक्सेस कर रही है उसका पर्पज क्या है। बेसिकली उसका पर्पज हमें इस टाइप से देखना है कि एक जैसे मैंने ऐप डाउनलोड किया, स्विगी ऐप डाउनलोड किया और वो मुझे कॉन्टेक्ट एक्सेस की परमिशन मांग रही है, या फिर मैंने कुछ लोन के लिए एक ऐप डाउनलोड किया वो मेरे कॉन्टेक्ट एक्सेस की परमिशन मांग रही है, तो बेसिकली हमें उस टाइप की परमिशन उनको नहीं देनी। जैसे मैं ये व्हाट्सएप आपको दिखा रहा हूँ, इसमें मेरे कोई भी नाम नंबर से कोई भी नंबर नाम से सेव होकर नहीं आ रहा। इसका वजह क्या है कि मैंने इसको व्हाट्सएप को मैं यूज भी कर रहा हूँ, चला भी रहा हूँ, पर मैंने इसको कॉन्टेक्ट एक्सेस की परमिशन नहीं दी, तो ये आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा कि कौन सा नाम किसका है। बेसिकली ये हमें डिसाइड करना है कि किस टाइप की ऐप को किस टाइप की परमिशन की रिक्वायर्ड है। अगर मैं इसी ऐप को कॉन्टेक्ट एक्सेस की परमिशन दूंगा तो ये मेरे सभी नाम इस पर डिस्प्ले करेगा, तो एप्लीकेशन फिर भी रन करेगा। जब आप अनलिमिटेड एक्सेस उसको दोगे उसके बावजूद भी एप्लीकेशन रन करेगा, पर आप ये डिसाइड कर सकते हो कि मुझे इसको अपना डाटा देना है या नहीं देना। इसी में आपको एक मैं फोन सेटिंग में दिखाता हूँ। देखो कि ऐप और नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन होता है इसमें, इसके यहाँ ऐप परमिशन का ऑप्शन है। ऐप परमिशन में आप इसको चेक करोगे कभी तो आपको पता लगेगा कि आपका कौन कौन सा ऐप किस किस टाइप की परमिशन ले रहा है। जैसे माइक्रोफोन की परमिशन यहाँ पे देखें, हम इसको चेक करेंगे तो अलाउ ऑल टाइम, इसमें एक गूगल परमिशन ले रहा है अलाउ ओनली व्हाइल यूज टाइम पे परमिशन, इतनी ऐप इस माइक्रोफोन की परमिशन ले रही है। और आस्क एवरी टाइम, अगर एक तीन ऐप में से कोई माइक्रोफोन की इनको परमिशन चाहिए तो ये पहले आस्क पूछेगी मेरे से, दूसरी इनके लिए डिनाई है। जैसे आज तक का चैनल है, आज तक पे मेरे को किसी तरह के माइक्रोफोन की परमिशन की देने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि आज तक को ना मैं बोल के कुछ कमांड दे सकता ना फिर उसको डायरेक्ट मेरा कन्वर्सेशन होगा उससे। ये बेसिकली वन साइड है कि उसको जो न्यूज दिखानी वो दिखाएगा मेरे को। इसी तरह से जैसे एक्सिस बैंक की ऐप है मेरे पास, इसको कॉन्टेक्ट माइक्रोफोन के एक्सेस की परमिशन की जरूरत है नहीं। अब मैं जैसे मैंने इनको दे रखी है किसी को और इनसे मैं अपनी परमिशन वापिस भी ले सकता हूँ, ओनली वाइल यूजिंग आस्क एवरी टाइम या डिनाई। इस टाइप की परमिशन हमेशा अपने सभी ऐप की चेक करनी है। अच्छा मैं आप इसके बारे में आपको एक केस इस्तेमाल से केस स्टोरी बताता हूँ कि अभी रिसेंटली हमारे पास इस टाइप के क्राइम बहुत आ रहे हैं। कि होता क्या है कि कुछ लोन ऐप्स है जो प्ले स्टोर पे अवेलेबल है और चाइनीज ऐप है ज्यादातर, वो क्या होती है कि आप उसको डाउनलोड करोगे, वो पहले कुछ मैसेज भी सर्कुलेट करते हैं कि आपको 5,000-10,000 स्मॉल लोन चाहिए बिना डॉक्यूमेंट्स के, विदाउट डॉक्यूमेंट्स, विदाउट केआईसी के आप इस टाइप का लोन ले सकते हो। पर जैसे आप उस ऐप को इंस्टॉल करोगे वो आपकी परमिशन लेगा, कॉन्टेक्ट एक्सेस, इमेजेस और भी बहुत सारी परमिशन ले लेगा। आप उसको रीड करते रहो, नेक्स्ट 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 करके इंस्टॉल कर लेते हो। सो बेसिकली सबसे पहले है कि कोई भी ऐप इंस्टॉल करने से पहले हमें उसका परमिशन चेक करना है कि वो हमारे फोन का किस टाइप का परमिशन ले रही है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज यही है, क्योंकि हम आज की लाइफ में ऐसा है कि पहले जब किसी आदमी को कुछ डिटेल अगर किसी से चाहिए था तो वो पर्सनली उससे वही इन्फॉर्मेशन शेयर करे, जब भी किसी के बारे में पता चल पाता था। पर आपका एक फोन किसी को शेयर हो जाए वो आपके बारे में सब कुछ पता कर सकता है, आपका फ्रेंड सर्कल क्या है, आपका बैंक का अकाउंट क्या है, और उसके अलावा आपका लोकेशन क्या है, कहाँ कहाँ आप रहते हो, कहाँ पे आप वर्किंग हो, वो सब फोन स्टोर करता रहता है बाय डिफॉल्ट लोकेशन वगैरह इस टाइप की हमारी। तो उस लोन ऐप में क्या होता था कि वो उन्होंने कॉन्टेक्ट एक्सेस की परमिशन ले ली पूरी, उसके बाद इमेजेस की परमिशन ले ली और
वो आपको लोन दे देंगे 10,000-12,000 रुपए का। बहुत बड़े लेवल पे आप न्यूज़पेपर में पढ़ रहे होंगे, डेली इस टाइप के बहुत केस आ रहे हैं अभी, वो 10-12-20 हज़ार का लोन दे देंगे। उसके बाद वो क्या शुरू करेंगे कि 15 दिन बाद आपको वापस रिकवरी करना शुरू कर देंगे। रिकवरी में क्या करते हैं कि वो कहेंगे भाई आपका इंटरेस्ट के हिसाब से 15,000 जो आपने लिया था वो 25,000 हो गया। वो बड़ा सरप्राइज करेगा कि 25,000 कैसे दूंगा, मैंने तो 15,000 ही लिया था। करने नहीं, 25,000 हो गया आपका। फिर पहले 15,000 लेगा और फिर कहेगा कि 25,000 दो, नहीं तो मैं आपको जितने कॉन्टेक्ट है उन सबको मैसेज कर रहा हूँ। और लिटरली ऐसा होता है कि वो उस ऐप ने जो कॉन्टेक्ट एक्सेस लिया था पहले, वो क्या करता है पूरा नंबर स्टोर कर लेता है अपने पास और इमेजेस, और उन सब नंबरों को मैसेज कर देता है कि ये आदमी हमारा 15,000 का लोन ले रखा है, चुका नहीं रहा। इवन फादर मदर रिलेटिव फ्रेंड वगैरह जितना भी सर्किल है सभी को मैसेज कर दिया उन्होंने, और कुछ इमेजेस जो उसके एक्सेस से इमेजेस उन्होंने कलेक्ट कर ली उसके फोन के एक्सेस से, वो भी कुछ इमेज मोर्फ करके शेयर कर दी, कुछ वैसे शेयर कर दी, फोटो के साथ कई जगह लिख के भेज दिया किसी कॉन्टेक्ट को व्हाट्सएप पे कि ये आदमी चोर है, फोटो से दिखाया उन्होंने। तो बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन आ गई कि अब वो आदमी अगर अपना फोन भी स्विच ऑफ कर दे या बंद कर दे परमानेंटली तो भी उसका सोल्यूशन नहीं हो सकता, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी उसके रिलेटिव के कॉन्टेक्ट ले लिए, उनकी इमेजेस ले ली बहुत सारी जिसको वो कभी वापस नहीं ले सकता। तो ये हुआ है ऐप परमिशन की वजह से कि हमें ऐप की परमिशन अलाउ करते टाइम कितना क्लोजली उसको वॉच करना चाहिए, रीड करना चाहिए। वैसे जो मोबाइल फोन है आजकल कंपनी अपनी लेवल पे बड़ा सिक्योर कर रही है उसको, पर जब आप ही किसी चीज को अलाउ करोगे तो वो उसको कंपनी भी नहीं कर सकती, क्योंकि आपका एक बैंक एक ट्रांजैक्शन परमिशन आप किसी को देता है तो वो सिर्फ आपको आइडेंटिफाई नहीं कर रहा, वो सिर्फ आपके डिवाइस को आइडेंटिफाई कर रहा है। और अगर आपका डिवाइस उसको अलाउ करता है तो वो उसको सिक्योर मानते हुए ट्रांजेक्शन अलाउ करेगा। तो बेसिकली सबसे बड़ी बात आजकल एक ह्यूमन फिजिकली बॉडी की जगह ये मानो कि आप एक डिवाइस आपको आइडेंटिफाई कर रहा है हर किसी जगह। सर व्हाट्सएप कॉलिंग को कैसे करेंगे, अलग अलग नंबर से कोई अलग अलग नंबर से अगर कोई व्हाट्सएप कॉलिंग कर रहा है और वो बंदा सस्पिशियस लग रहा है या उसका कोई एक्ट व्हाट्सएप कॉलिंग पे सस्पिशियस है वीडियो कॉलिंग पे, तो उसको कैसे वो करेंगे हम? अच्छा, इससे पहले ये भी मैं बताऊंगा, इससे पहले एक और चीज बता देता हूँ। आजकल क्या हो गया कि कुछ इसमें व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल करेंगे, रिकॉर्ड वीडियो कॉल करते हैं और उसको स्क्रीन रिकॉर्ड कर लेते हैं वो, उसके बाद उसको मॉर्फ करके डिजाइन करके कुछ गलत पिक्चर डाल के वो फिर पब्लिश करते हैं इस टाइप का। तो बेसिकली आप वैसे वीडियो कॉल पिक करने से पहले कैमरे को बंद भी कर सकते हो, एक तो ये भी तरीका, पर आप आइडेंटिफाई करना चाहते हो उस नंबर को या कुछ और? नहीं नहीं सर, वो नंबर को जैसे ब्लॉक कर भी देते हैं अगर हम लोग, तब भी वो दूसरा नंबर ले ले करके ना नए नए सिम से हमारे को परेशान करता रहता है, ये मेरे संग आजकल बहुत हो रहा है। तो आपने रिपोर्ट नहीं किया उसको? नहीं, मैंने अभी तक रिपोर्ट नहीं किया है। आप एक बार रिपोर्ट करके देखो, इतना टफ नहीं है वो मैं रिपोर्टिंग का पहले आपको दिखाता हूँ, पर आपने एक बार रिपोर्ट किया तो एटलीस्ट जब तक रिपोर्ट नहीं करेगा जब तक आपको वो आदमी मिलेगा ही नहीं। और दूसरी बात यह कि जब तक आप रिपोर्ट नहीं करोगे तो वो सोचता रहेगा कि मेरा कुछ होने वाला ही नहीं है यहाँ पे। अच्छा ठीक है, आप मेरे को प्रोसेस बताइए, मैं कर दूंगा प्रोसेस, मैं आपको शो कर रहा हूँ। बाकी ये सब परमिशन आपको डायरेक्ट नहीं मिल सकती, क्योंकि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियों को ही अलाव है इस टाइप की डिटेल, जैसे मैं किसी पर्टिकुलर नंबर की मेरे को डिटेल चाहिए तो आपको तो मिलेगी नहीं वो डिटेल। अच्छा जी। और हमें भी जब तक नहीं मिलेगी जब तक आपकी कंप्लेंट हमारे पास इन्वेस्टिगेशन के लिए नहीं है। ये नहीं है कि मैं किसी भी नंबर की आपका एड्रेस चेक कर लूं कि कौन सा नंबर किसका है, वो हमें जब भी अलाउ होती है जब आपकी पर्टिकुलर कंप्लेंट है उस नंबर को हम आगे प्रोसीड करते हैं जब हमें वो अलाउ होती है, हमें भी सीक्रेट रहती है थोड़ी। देखो मैं दिखा रहा हूँ, तो चल गया कि आपका अकाउंट से पैसा डिटेक्ट हो गया या कार्ड दिया क्रेडिट कार्ड से डेबिट कार्ड से, तो इसके लिए 1930 हेल्पलाइन नंबर 1। ओके, अगर बाय चांस आपको एक मिनट बिजी भी दिखाई देगी तो नेक्स्ट मिनट में मिल जाएगी, आजकल तो बहुत ज्यादा लाइन करती है इसकी तो इतनी बिजी नहीं आती। इसमें क्या होता है कि जैसे आपका अकाउंट से अभी 500 रुपीज डिटेक्ट हुआ और आपने विदिन आधा घंटे या एक घंटे दो घंटे में आपने इसको कॉल किया, तो ये क्या करेगा कि आपकी उस ट्रांजेक्शन को इमिडिएटली ब्लॉक करेगा। UPI ट्रांजेक्शन या NEFT RTGS ट्रांजेक्शनों में आपने देखा होगा कि उसमें एक यूनिक आईडी जनरेट होती है
वो पूरे कंट्री में एक ही आईडी होती है, वो बेसिकली उसी से आइडेंटिफाई करता है कि आपका ट्रांजेक्शन आईडी नंबर क्या है। ट्रांजेक्शन आईडी नंबर जैसे आप उसमें एंटर करोगे वो इमिडिएटली उस बैंक को प्रोसीड करेगा जहां पे आपका अमाउंट गया है। अगर उस अकाउंट से आपका पैसा विड्रॉ नहीं हुआ तो इमिडिएटली उसको ब्लॉक कर देगा, एक दो दिन में आपको रिफंड वापस भी मिल जाएगा। तो फ्रॉम मॉर्निंग राइट वी आर सराउंडेड बाय द कंप्यूटर्स एंड कांट इमेजिन आवरसेल्फ विदाउट इट, सो ऑनलाइन गेम्स एंड पजल हैव रिप्लेस्ड आवर ओल्ड बोर्ड गेम्स एंड ओटीटी हैज चेंज्ड आवर एनवायरनमेंट कंज्यूमिंग हैबिट्स। So pandemic has changed a lot of existing jobs and create a lot of new jobs that we have never thought will ever exist. So the coming age is going to completely dynamic and our current curriculum was not enough to prepare our students for coming market. So the NEP has introduced coding at a young age to enhance the exposure to technology and create a path to new world of innovation and creativity. Tech thinkers and educators believe that coding is a game changer and a new generation will use analytic thinking to solve this problem. Google Docs में हम बोलते हैं और वो टाइप हो जाता है, तो वो किसी भी लैंग्वेज में हो जाता है। अब हम किसी लैंग्वेज में जब टाइप कर सकते हैं तो केवल इंग्लिश नहीं, केवल हिंदी नहीं, किसी भी लैंग्वेज में, यानी कि हम किसी रीजनल लैंग्वेज में भी टाइप कर सकते हैं। अब जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ रही है, उस न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये कहा जा रहा है कि बच्चों को उनकी रीजनल लैंग्वेज में पढ़ने को मिले, तो बच्चा जो है वो केवल लैंग्वेज सीखने में टाइम नहीं लगाएगा। अगर कोई बच्चा मान लीजिए बांग्ला जानता है, कोई कन्नड़ जानता है, तो वो उसमें ज्यादा अच्छे से समझ सकता है, तो हम उसको उसी लैंग्वेज में समझाएं। तो अभी जो नया जो सिलेबस आ रहा है एनईपी का, उसके अकॉर्डिंगली जो बुक्स होंगी तो वो बच्चों को उस तरह से दी जाएंगी कि उनको अपनी लैंग्वेज में पढ़ने को मिले। अगर हम डिजिटल पे इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए बुक्स को बनाते हैं, यानी हम डिजिटल बुक्स बनाते हैं, तो बहुत आसान हो जाता है। आपको मालूम होगा हम लोग की वेबसाइट में एक ऊपर बटन होता है जिसमें आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, तो अगर आप लैंग्वेज चेंज कर देते हैं तो एक ही बार एक बुक को बना करके और बहुत सारी लैंग्वेज में उनको पढ़ा जा सकता है। यू हैव सम स्टफ्स लाइक वीडियोस, एनिमेशंस एंड ग्राफिक्स, सो यूजिंग दीज स्टफ्स यू कैन put your work and explain the things in best way. तो हम अभी इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो टीचिंग के लिए स्पेशल ऐप बने हुए हैं, वो टीचर्स को, प्रिंसिपल्स को, मैनेजमेंट को अभी तक नहीं पता। टीचमिंट एक ऐप है, ये जो टीचमिंट ऐप है इसमें आप अटेंडेंस ले सकते हैं, आप अपनी क्लास क्रिएट कर सकते हैं, और जो एजुकेशन से, क्लासरूम से रिलेटेड जितनी भी चीजें आपको चाहिए होती हैं, जैसे आप प्रोजेक्ट देना चाहते हैं, असाइनमेंट देना चाहते हैं, या आप अपना व्हाइट बोर्ड शेयर करना चाहते हैं, स्क्रीन शेयर करना चाहते हैं ऑनलाइन क्लासेस के टाइम, वो सारा कुछ इसमें पॉसिबल है। तो हम क्यों ना ऐसे एप्स के बारे में अवेयरनेस दें, क्यों ना लोगों को बताएं। हमारा काम ये है कि आपको टूल्स दिए जाएं और आसानी से आप अपनी जो एजुकेशन बच्चों को दे रहे हैं वो दें, और इतनी इफेक्टिव तरीके से दें कि द पेरेंट्स शुड बी सरप्राइज्ड कि वाह, दिस इज माय स्कूल। हमारे स्कूल के तो टीचर और प्रिंसिपल्स बहुत ही वेल वर्स्ड हैं टेक्नोलॉजी में, तो ये जो टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके पढ़ाते हैं, इससे हमारे बच्चे को बहुत अच्छी नॉलेज मिल रही है और बहुत इफेक्टिव तरीके से मिल रही है। हम चाहेंगे कि सभी स्कूल्स इस तरह की बुक्स, खाली हमारी ही नहीं और भी पब्लिशर्स की, अगर ऐसी बुक्स जो उनको लगता है कि उनको यूज करनी चाहिए, वो उसको यूज करें। और अब ये फ्लिप करके आप इस तरह इसको पढ़ सकते हैं, दिस वे। इसमें जूम इन के ऑप्शन होता है, आप ऐसे जूम कर सकते हैं, स्क्रॉल कर सकते हैं, इस तरह। बहुत कम टाइम में हम आपको कुछ दिखा रहे हैं, ये खाली फ्लिपबुक का मैंने आपको एक तरीका बताया कि किस तरह से फ्लिपबुक्स हैं जिससे बच्चा पढ़ सकता है,
अभी ये छोटे बच्चों की बुक्स हैं, क्लास टू की बुक है ये। कंप्यूटर कोडिंग एंड एआई रीड बुक। So, I've shown some books just for idea. The burden is back. If you want, then textbook should be digital books. Language वाली मैंने आपको बात बताई थी, तो language तो आप जानती हैं, बताने की जरूरत नहीं है। तीसरा chatbot system। हम लोग जब ये book बनाते हैं तो हमारा chatbot भी होता है, और उस chatbot से बच्चे जो है कोई query हो, कोई question हो, तो author से पूछ सकते हैं। ये भी एक facility होती है। इसके बाद हम लोग डिजिटल सेशन भी चलाते हैं, यानी ऑथर्स जो हैं वो एक ऑनलाइन, जैसे अभी हम लोग एक मीटिंग कर रहे हैं, इसी तरह से हम लोग मीटिंग करके या एक सेशन रख करके कुछ स्पेशल चीजों के बारे में बताते भी हैं, जिसमें कि टीचर्स और प्रिंसिपल्स हमारे इन्वॉल्व होते हैं। तो हम ऐसी जो इन्फॉर्मेशन है, जैसे कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, आप कोई टेक्नोलॉजी की बात करें या जीके की बात करें, इसमें खासतौर से नई नई इन्फॉर्मेशन आती रहती है, नई नई चीजें आती रहती हैं। अभी साइबर सिक्योरिटी को लेकर के सबसे ज्यादा जो बात आ रही है कि हम इसके बारे में जानते नहीं है। आप इस चीज को समझ ले, अभी क्या हुआ है कि जो कोरोना आया है, जिसको हम बीमारी कह रहे हैं, एक्चुअली इसके बारे में हमने करीब 10 साल पहले एक बुक लिखी थी, और उस बुक में हमने ये बताया था कि आने वाले टाइम में जो वार होता है, ये इस तरह का वार नहीं होगा कि हमारे सोल्जर्स जाकर के अटैक करेंगे, गन लेकर के वार नहीं करेंगे। दो तरह के वार होंगे, एक होगा बायोलॉजिकल वेपन। बायोलॉजिकल वेपन से जब आप किसी को खत्म करना चाहते हैं, तो आपने एक वायरस डाल दिया, और वो वायरस एक से दस, दस से सौ, सौ से हजार, और एक लाख और पचास लाख, आप किसी कंट्री को खत्म कर सकते हैं। तो ये जो अभी चाइना से निकला हुआ वायरस है, जिसमें चाइना आराम से बैठा हुआ और बाकी कंट्रीज जो है परेशान हो गए हैं, तो आप इसको बायोलॉजिकल वेपन मान सकते हैं। दूसरा है साइबर अटैक या साइबर वार। ये साइबर वार ऐसा है जिसमें आप किसी भी कंट्री की इकोनॉमी एकदम खत्म कर सकते हैं। आप अगर किसी भी कंट्री के बैंक को हैक कर लें, आप उनके एटीएम्स को हैक कर लें, तो आप उनको पूरी अर्थव्यवस्था उनकी खराब कर सकते हैं। उनको पता ही नहीं लगेगा किसके अकाउंट में कितने पैसे थे, और वहां पे एक तरह से गृह युद्ध हो जाएगा। वहीं के लोग जो है वहां अपने बैंक वालों को या गवर्नमेंट को खत्म कर देंगे कि भाई आपने हमारे पैसे कहां गए, दीजिए। तो इस तरह की चीजें जो है, बहुत तरह की वार जो है, वो अभी हम लोग को देखनी बाकी है, जिसके लिए हम अभी अलर्ट नहीं है। साइबर सिक्योरिटी को लेकर के हम बहुत हल्के में लेते हैं, हमें लगता है बस थोड़ा सा हमारा पेटीएम से पैसे चले गए, या किसी ने हमको डिफेम कर दिया, हमारी फोटो मॉर्फिंग करके डाल दी, बस इतना नहीं, इतना नहीं है। अभी इससे बहुत बड़ा कुछ हो सकता है। हमारे सारे बच्चे जो ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, ये बच्चे अपनी मम्मी या पापा के फोन इस्तेमाल करते हैं, खासतौर से मम्मी का फोन इस्तेमाल करते हैं, और मम्मी के फोन में वो सारे ऐप डालते हैं, चाहे वो गेम हो, चाहे एजुकेशन से रिलेटेड ऐप हो, और इस बात को हैकर्स जानते हैं, साइबर क्रिमिनल्स जानते हैं। तो वो जो साइबर क्रिमिनल्स हैं, वो गेम के ऐप बना करके या एजुकेशन के ऐप बना करके वो ऐसा सर्कुलेट कर देते हैं कि बच्चे उसको डाउनलोड करें, और जब वो ऐप डाउनलोड किए जाते हैं, तो आपका जो फोन है वो उनके कंट्रोल में चलने लग जाता है, जो हैकर्स हैं। तो ये वेबिनार सेमिनार हम लगातार करते रहें, डिजिटल बुक्स का हम इस्तेमाल करते रहें, जिससे कि आपका स्कूल चाहे खुलता है या बंद रहता है, कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपने शेड्यूल कर लिया है 50% अटेंडेंस, या आप मान लीजिए कि स्कूल टोटल बंद, आप ये मान करके आप पूरा स्कूल शेड्यूल कर लीजिए, बच्चे आए या नहीं आए, आप डिजिटल उनको बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे। और इस बात को अगर आप अच्छे से प्रेजेंट करते हैं, तो आपके पास जो बच्चे हैं वो तो सेटिस्फाइड होंगे ही होंगे, साथ में दूसरे स्कूल के बच्चे भी आपके स्कूल में एडमिशन लेना चाह सकते हैं। तो स्पेशली जो स्कूल के मैनेजमेंट्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनको हम ये सजेस्ट करते हैं कि आप डिजिटल एजुकेशन को स्ट्रॉन्ग करिए, डिजिटल बुक्स को रिकमेंड करिए, और इस तरह के प्रोग्राम्स
जहां अवेयरनेस मिलती हो उनसे आप अपने को कनेक्ट करिए। हम लोगों को न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से बर्डनलेस बैग का ध्यान रखना है। हम लोगों को डिजिटल टेक्नोलॉजी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करते हुए इफेक्टिव ऑनलाइन क्लासेस देने हैं और अपने स्कूल्स को लीडिंग बनाना है। अपने एरिया का हमारा स्कूल लीडिंग होना चाहिए और वो डिजिटल के बेस पे ही हो सकता है जब आपका स्मूथ क्लासेस चलते रहें और आपके टीचर्स जो हैं वो डिजिटली बहुत अच्छी नॉलेज रखते हों। और डिजिटल और एआई या कोडिंग या इस तरह की जो भी चीजें नई नई चीजें जो आ रही हैं इसको हम किस तरह से हैंडल करें, आने वाले टाइम में और भी नई नई चीजें आएंगी तो इनको हम कैसे एजुकेशन से जोड़ के अपनी एजुकेशन को स्मूथ कैसे बनाएं, इसके लिए हमें इस तरह के प्रोग्राम्स चलाते रहना होगा जो वेबिनार हो, सेमिनार हो, वर्कशॉप हो। तो आप लोगों को अपने स्कूलों में या कहीं भी इस तरह की कोई रिक्वायरमेंट होती हो तो आप हमें बताएंगे और हम लोग इस तरह के प्रोग्राम में भी आपकी हेल्प करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। हम लोग इसके लिए कोई चार्ज नहीं करते। हमारे ये प्रोग्राम्स जितने हैं ये सारे फ्री होते हैं और दिल्ली पुलिस हमारे साथ में हमेशा हेल्पफुल रही है। कमलेश जी का स्पेशल थैंक यू। आप कमलेश जी हम लोग के साथ में हमेशा रहे हैं। पहले भी हमने ये कोरोना से पहले भी जब एक सेमिनार किया था आप आए थे हमारे प्रोग्राम में फिजिकल, वो हमारा एक वर्कशॉप था स्कूल टीचर्स के लिए और खासतौर से कंप्यूटर टीचर्स और प्रिंसिपल्स उनके लिए, तो उसमें भी आप आए थे और आपने जिस तरह की नॉलेज शेयर करी। तो हम सब लोग चाहते हैं कि पुलिस के साथ मिल करके जो आपकी साइबर सेल है उसके साथ मिलकर हम लोग काम करें और इस तरह की अवेयरनेस आगे फैलाएं कि हमारी टीम स्ट्रांग है जो कि स्कूल्स को हेल्प कर सकती है। एक और बात है कि अभी हम टेक्नोलॉजी और डिजिटल की खाली बात कर रहे थे, एक बात और है जो हम बताना चाहेंगे कि आप अपने स्कूल में कुछ ऐसे प्रोटोकॉल्स भी रखें कि सैनिटाइजेशन सिस्टम प्रॉपर हो, बच्चों की जो बैठाने का जो डिस्टेंस है वो प्रॉपर हो। उसके लिए हम आपको एक स्लाइड शेयर से एक चीज दिखाना चाहते हैं, एक मिनट लगेगा देखिए। तो फॉगिंग मशीन वगैरह आती हैं उनसे सैनिटाइज करें। ये कोरोना जो है ये खाली इसलिए कि आप खाली मास्क लगा लेंगे उससे बचत हो जाएगी, ऐसा नहीं है। बच्चे जो हैं वो हमेशा मास्क लगा के नहीं रहते हैं, वो सैनिटाइज अपने हाथ को बार बार नहीं करते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, तो हमें बहुत प्रिकॉशन लेना पड़ेगा स्कूल्स में, जिनमें एक ये हो गया कि आप फॉगिंग मशीन वगैरह इस्तेमाल करके स्कूल को सैनिटाइज करें और अच्छी क्वालिटी का मास्क बच्चे इस्तेमाल करें, जिसके लिए आप जो है वो स्कूल के नाम से भी मास्क बनवा सकते हैं जिसमें हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। ये एक्चुअली जिंगारू जो आप देख रहे हैं ये भी हमारी कंपनी है, तो हम लोग इसमें लोगों को हेल्प कर रहे हैं। जो सैनिटाइजेशन सिस्टम है और जो कुछ मशीन्स डिवाइसेज हैं, जैसे कि अभी आप जो सैनिटाइजिंग गेट एंड टनल देख रहे हैं ये एक्चुअली यहाँ पे स्टार्ट हुआ था, बाद में गवर्नमेंट ने इसको मना कर दिया था जिसमें केमिकल्स होते हैं उसकी वजह से, तो लेकिन ये स्टार्टिंग में हम लोगों ने बनाए थे। तो ये भी अपना आप डिवाइसेज के साथ तो कर ही सकते हैं, जैसे बुक्स वगैरह जो बच्चे लेकर के जाते हैं तो इस तरह से उनको आप सैनिटाइज करें। बच्चों को डिस्टेंस में रहने के लिए जैसे आप नीचे स्टिकर्स देख रहे हैं प्लीज स्टैंड हियर मेंटेन सोशल डिस्टेंस, इस तरह के स्टिकर्स की आप व्यवस्था रखें जिससे बच्चों को पता हो कहाँ पे खड़ा होना है अगर आप कोई लाइन वगैरह लगा रहे हैं। सैनिटाइजर्स आप अच्छी क्वालिटी के इस्तेमाल करें, बच्चे जो होते हैं उनको माइल्ड सैनिटाइजर चाहिए होते हैं, बच्चे बहुत डेलिकेट होते हैं उनकी स्किन बहुत डेलिकेट होती है, तो आप उनको कोई भी हार्ड केमिकल्स ना दें जब आप सैनिटाइज कर रहे हैं। तो हर्बल भी सैनिटाइजर्स आते हैं, आप अच्छे क्वालिटी के हर्बल सैनिटाइजर्स इस्तेमाल करें। इसके अलावा अटेंडेंस सिस्टम के लिए मशीन्स होती हैं, ये आपकी जो आप देख रहे हैं जैसे एक बायोमेट्रिक मशीन होती है और ये जो होती है ये आपका फेस रिकॉग्निशन अटेंडेंस मशीन है जो भी आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो ये फेस अटेंडेंस आप फेस रिकॉग्निशन अटेंडेंस मशीन इस्तेमाल करके आप अपने स्टाफ की और बच्चों की अटेंडेंस लें, तो टच कम से कम करें, मतलब जो भी ये रजिस्टर है कॉपीज है उनको कम से कम टच किया जाए। ये एक इस तरह के रूम आप बना सकते हैं जिसमें कि यूवी चैम्बर्स बना लें, यूवी ट्यूब्स होती हैं और ये जो यूवी ट्यूब्स होती हैं आप अगर कहीं रेस्टोरेंट में जाते हैं खाना वगैरह खाने के लिए तो इंसेक्ट किलर्स आप देखते होंगे, एक छोटा सा बॉक्स होता है वहां पे इंसेक्ट्स किल होते हैं, उसमें यही यूवी ट्यूब लगी होती है। तो ये क्या होता है कि बैक्टीरिया वायरस इस तरह की जो भी चीजें होती हैं उनको वो किल कर देती है। इसके अलावा आपका जो आरओ होता है वाटर प्योरीफायर उसमें भी ये यूवी ट्यूब लगी होती है,
तो ये यूवी जो है वो बैक्टीरिया और वायरस वगैरह को किल करती है। तो आप यूवी चैम्बर्स बना सकते हैं स्कूल में और बच्चों को बैठने के लिए इस तरह से केबिन्स बना सकते हैं। इस तरह के केबिन्स अगर आप बना देंगे तो बच्चे जो हैं वो सेफ हो जाएंगे, एक दूसरे से डिस्टेंस मेंटेन कर पाएंगे। तो ये कुछ चीजें हैं जिनको आप अगर इस्तेमाल करते हैं तो बच्चों को स्कूल आने से डर नहीं लगेगा और आपका जो स्कूल में जो अटेंडेंस, अभी जो एक्चुअल प्रॉब्लम आ रही है कि हमारे बच्चे जो हैं वो स्कूल अगर आएंगे तो सेफ होंगे कि नहीं होंगे, पेरेंट्स को बहुत ज्यादा कंसर्न है। तो वो जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हमें ठीक करना है। हम गवर्नमेंट के भरोसे बैठे रहे हैं कि वैक्सीन आएगी, छोटे बच्चों को लगेगी, उसके बाद स्कूल खोलेंगे, तो पता नहीं अभी कितना टाइम लग जाएगा, 2 साल और लग जाए, 3 साल और लग जाए, तो स्कूल इस तरह से जो है वो बंद नहीं रह सकते। बच्चे भी स्कूल आना चाहते हैं, हम दोनों बातें लेके चल रहे हैं। ये नहीं कह रहे हैं कि आप केवल डिजिटल पढ़ाइए, बच्चों को स्कूल भी आना है, बच्चों को स्कूल बुलाइए, लेकिन डिजिटल भी स्ट्रांग रहिए। तो क्या होगा कि हम किसी भी कंडीशंस में बेस्ट एजुकेशन देने के लिए कैपेबल होंगे। तो इस तरह की कुछ जानकारियां हैं हमारे पास में जो अभी हमने आपको शेयर करी, उम्मीद है आपके काम आएंगी और आपका स्कूल बहुत अच्छा चलेगा, आप लोगों के पास में ज्यादा से ज्यादा स्ट्रेंथ रहेगी और आप अपने बच्चों को सेटिस्फाइड और हैप्पी करेंगे और हम लोग आपस में कनेक्ट रहेंगे। आप सबको जुड़ने के लिए बहुत बहुत थैंक यू।